This is Vamshi Upadrishta, and first of all the very best to each and every SSC CHSL 2019 aspirants जो लोग अभी टाइप टेस्ट देने जाएंगे. सो 3 तारीख से शायद स्टार्ट हो रहा है टाइपिंग, एंड अनफॉर्चुनेटली आई एम नॉट इन द रेस. अभी तक मेरा 3 कीबोर्ड ऐसे ही पड़ा है यहाँ पे. सो क्या करें, किस्मत में नहीं लिखा है, बट स्टिल इट्स अ डिफरेंट थिंग. वी कांट रिले ऑन व्हाट हैपेंड इन द पास्ट. तो अभी आगे देखना है क्या करना है. सो मेरा कुछ इनपुट्स आप लोगों के लिए है. 2018 टाइपिंग टेस्ट के लिए मैं ऑलरेडी अपेयर किया था, जो CHSL 2018 का टाइपिंग टेस्ट रिसेंटली जो आई थिंक नवंबर 26 2020 में हुआ था, उसका मैं अटेंड किया था. मैं आपको बता रहा हूँ, अगर आपने सही से प्रैक्टिस किया देन डेफिनेटली आपको भगवान भी रोक नहीं सकता. ये आप याद करके जाओ, एंड डोंट स्टक इन बिटवीन. ये पहला चीज़ है, मेरे साथ हुआ था, एंड इतना भयानक जर्नी था मेरा टाइपिंग में. इतना प्रैक्टिस करने के बाद वहाँ पे मैं चोक कर गया था. ऑलमोस्ट आई वॉज ऑन द वर्ज ऑफ एलिमिनेशन, आप बोल सकते हो. बट एक ही चीज़ है कि मैं जो मोमेंटम है उसको आगे आगे लेके गया. टाइप करता रहा, कहीं पे भी रुका नहीं. पसीना निकल जाएगा आपको, मतलब इतना हार्ट बीट बढ़ जाएगा, बट स्टिल आपको टाइप करना है. उससे कोई मतलब नहीं है. डोंट गेट अफेक्टेड विद द साउंड. बाहर बहुत मतलब बाकी स्टूडेंट एस्पिरेंट्स भी आपका टाइपिंग करते रहेंगे, सो उस साउंड से आपको अफेक्ट नहीं होना है. एंड प्लीज मेक श्योर आपका कीबोर्ड वगैरह सब कुछ सही है कि नहीं, पहले से ही चेक करके जाओ. एंड अगर इनकेस पैसेज मिल रहा है 2-3 मिनट्स का, तो उसी में ही सब कुछ स्पेस बार सब कुछ चेक कर लो. एंड कीबोर्ड सही है कि नहीं वो पहले चेक करना है. देन एज यूजुअल पहले आपको ग्रिप मिलने के लिए 2-3 लाइन तो आपको थोड़ा संभाल के टाइप करना पड़ेगा. देन मोमेंटम बढ़ जाएगा अपने आप, अगर आपका स्पीड है तो. सो पहला चीज़ है, पैनिक नहीं होना है, कुछ डरने का जरूरत नहीं. आराम से टाइप करो, होगा आराम से. एंड लिटरली मेरा एक स्टोरी मैं आपको बता रहा हूँ. 18 का ऑलमोस्ट मेरा क्या हुआ ना मैं बता रहा हूँ आपको क्या हुआ था. कि ये कीबोर्ड जो था मेरा, मतलब लिटरली मुझे जो कीबोर्ड मिला था वहाँ पे, एंड इट वाज काइंड ऑफ माल फंक्शनिंग. तो मैं पहले ही एक हम लोग को फ्री पैसेज मिला था 10 मिनट का उस वक्त, लास्ट टाइम 18 में. तो वो कीबोर्ड में चेंज करा के दूसरा कीबोर्ड लेके आया था. बट स्टिल वो कीबोर्ड देखो, हम लोग का बैच इतना अनलकी था कि 18 वाला जो टाइपिंग बैच, क्योंकि फर्स्ट एग्जाम हम लोग मतलब फर्स्ट बैच कोरोना के बाद जब सब कुछ खुल रहा था सब, तब उस समय हम लोग गए थे. सो काइंड ऑफ इट वाज काइंड ऑफ टफ, क्योंकि कीबोर्ड्स थोड़ा सा जाम था मुझे जितना लगा है. एंड मैं क्या कर रहा था, एक लाइन जब टाइप किया तो थोड़ा सा गलती हो गया, तो मैं उसको बैक स्पेस दबाया तो एक्चुअली डिडंट रेस्पॉन्ड. तो थोड़ा सा और जोर से दबाया तो फिर भी रेस्पॉन्ड नहीं हुआ. मैं क्या किया, और थोड़ा जोर से प्रेस किया, पूरा एक लाइन मिट गया मेरा. जितना मेहनत इन्वेस्ट किया था टाइपिंग में वो सारा मिट गया. तो ऐसे एक लाइन पूरा मिट गया था मेरा. एंड तो तभी मैं सोचा भाई ऑलमोस्ट खत्म हो गया यहाँ पे सिनेरियो. बट द फैक्टर दैट केम इनटू प्ले इज योर टाइपिंग स्पीड. मैं उस समय 40-42 में टाइप कर रहा था. सो वहाँ पे 40-42 में, यहाँ पे जो 40-42 में टाइप कर रहा था, सो दैट रिड्यूस्ड एंड एग्जैक्टली 35 वर्ड्स पर मिनट में वहाँ पे टाइप कर लिया. एंड विथ 1.7% एरर आई क्लियर द टाइप 2018 वाला. सो पैनिक होने का जरूरत नहीं है, ये मेरा अपना पर्सनल जर्नी है. होपफुली इससे आपको कुछ सीख मिला रहेगा. एंड ऑल द वेरी बेस्ट.